जैसा कि आप लोग स्क्रीन में देख रहे हैं, स्क्रीन पर आप लोग ध्यान दीजिए। क्लास 10 का साइंस है, फॉरेस्ट के बारे में पढ़ाएंगे। तो हाउ डू फॉरेस्ट हेल्प इन रेनफॉल? हाउ डू फॉरेस्ट हेल्प इन रेनफॉल? वन वर्षा में कैसे मदद करता है? फॉरेस्ट हेल्प इन रेनफॉल बाय इंक्रीजिंग मॉइस्चर एंड वाटर साइकिल। वन नमी बढ़ाता है और जल चक्र चलाकर वर्षा में मदद करता है। आप लोग फोटो में देख रहे हैं, जल चक्र क्या होता है एक क्लास 10 के एग्ज़ाम में आता ही आता है, तो इसको याद कर ले। विस्तार से अगले वीडियो में इसके बारे में चर्चा करेंगे।